यहाँ पे मैं रही हूँ टू पॉइंट फाइव एम एम और वो है थ्री प्लाई की इसको अब हम मैयर करेंगे तो ये तीस सेंटीमीटर अब यहाँ पे हम थ्री चेन को स्किप करेंगे और चौथे के अंदर डबल क्रोशेट बनाएंगे एक और इसी स्टिच के अंदर ये दूसरी डबल क्रोशीट दो डबल क्रोशीट फिर एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर दो डबल क्रोशीट एक और ये दो देखिए इस तरह अब नेक्स्ट नेक्स्ट चेन के ऊपर यहाँ पे डबल क्रोशेट बनाएंगे। एक दो और इसी तरह ये तीन ट्वेंटी डबल प्रेश बना उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर एक डबल प्रेश फिर वन और टू टू चेन ये दूसरी डबल प्रेश एक दो और ये तीन यहाँ पे ये यह देखें इसी तरह यह देखिए यहाँ यह पे मैंने अट्ठाईस डबल क्रोशी कंप्लीट कर ली है एक डबल क्रोशी फिर वन एंड टू चेन और इसी के अंदर यहाँ पे बीस डबल क्रोशेट कंप्लीट ग्रोशीट कंप्लीट कर ली हैं अब ये जो लास्ट डिच है इसकी इसमें एक ये दो दो डबल क्रेशीट फिर एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर फिर से दो डबल क्रोशीट एक और ये दो दो चैन दो चेंग के बाद एक और ये दो फिर वन चेन वन चेन के बाद यहाँ से एक स्किप करेंगे और दूसरी के ऊपर एक डबल क्रोश है फिर वन चेन स्किप वन और नेक्स्ट के ऊपर एक डबल क्रोश है फिर वन चेन स्कीप वन नेक्स्ट के ऊपर एक नंबर वन चेन फिर वन चेन स्कीप वन, स्कीप वन, स्कीप वन ये देखें इस तरह मैंने इसको बना लिया है अब इस जगह पे एक डबल क्रेश और फिर दो चेन एक और दो और इसी के अंदर एक डबल क्रेश फिर एक चेन स्किप वन और नेक्स्ट के ऊपर एक डबल क्रेश फिर वन चेन स्किप वन और नेक्स्ट के ऊपर एक डबल क्रेश इसी तरह इसको बनाते जाएंगे नेक्स्ट जो बीच नहीं उस तक देखें इसी तरह इसको यहाँ तक बनाएंगे यहाँ पे देखें मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है इस जगह ये जो वन डबल कुचिंग थी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक ग्यारह यहाँ पे ये ग्यारह हैं और इस जगह पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह एक चेन और इसके अंदर फिर एक डबल क्रेशी फिर वन टू चेन और इसी के अंदर ऐसे डबल क्रश फिर वन चेन वन चेन के बाद इसके ऊपर फिर वन चेन स्किप वन इसी तरह इसको यहाँ तक दे। ये देखिए यहाँ पे भी मैंने ये बना लिया है अब एक चेन, एक चेन के बाद इस जगह पे एक डबल क्रेशे और ये दूसरी डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन और इसी के अंदर फिर एक डबल क्रेशे और ये दूसरी डबल क्रेशे फिर यहाँ पे जो थ्री चेन लिए थे उसके ऊपर एक डबल क्रेशे इस तरह यहाँ पे भी अब फिर एक दो और तीन तीन चैन और इस जगह पे अब हम डबल क्रोशे एक और ये दो दो डबल क्रोशे बनाएंगे फिर एक और दो दो चैन और इसी के साथ एक और ये दो दो डबल क्रेशे फिर एक चेन और यहाँ पे इस जगह पे एक डबल क्रेश इसी तरह एक चेन और इसके अंदर एक डबल क्रेशे फिर एक चेन और एक डबल क्रेश इसी तरह इसको बना लेंगे एंड तक देखिए यहाँ पे इसको यहाँ तक बना लें यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह यहाँ पे ग्यारह थे और यहाँ पे बारह फिर वन चेन वन चेन के बाद इसी के अंदर एक डबल क्रोशे फिर वन एंड टू चेन टू चेन के बाद इसी के अंदर एक डबल क्रोशे फिर वन चेन तरह इसको बनाते हुए तक बना यहां यहां पे देखिए मैंने इसको बना लिया इधर एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और ये एक पंद्रह टू चेन, टू चेन के बाद इसी के देखें इसी तरह इस राउंड को एंड तक बना लें और फिर इसको बनाने के बाद सात राउंड और बना लें मैं आपको बना के दिखाती हूँ यहाँ पे ये यह देखिए मैंने ये राउंड नौ राउंड कंप्लीट कर लिए हैं अब इसको इस तरह ये देखें इस तरह इसके ये बाजू बनेंगे अब यहाँ पे हम पिंक कलर का धागा यूज़ करेंगे और इसको इसके साथ अटैच करेंगे इसको अंदर की तरफ धागे करेंगे फिर चेन बनाएंगे दो और तीन तीन चेन और फिर इस जगह पे एक डबल क्रोशे दूसरी डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन और इसी के साथ दो डबल क्रेशे एक और ये दो दो डबल क्रेशे अब यहाँ पे दो को स्किप करेंगे और तीसरे चेन के अंदर एक डबल क्रेशे बनाएंगे फिर एक चेन, एक चेन के बाद इसी स्टिच के अंदर डबल क्रेशे देखें इस तरह फिर दो को स्किप करेंगे एक और ये दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर एक डबल क्रेशे फिर ये दूसरी डबल क्रेशे फिर दो चेन, एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर एक और ये दो दो डबल क्रेशे इस तरह ये देखें बनेगा ये फिर नेक्स्ट को भी दो को स्किप करेंगे दो स्टिच को और तीसरी के ऊपर एक डबल क्रेशे फिर एक चेन और इसी स्टिच के अंदर फिर एक डबल क्रेशे फिर दो को स्किप करेंगे एक और दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर एक डबल क्रेशे ये दूसरी डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर फिर दो डबल क्रोशे एक और ये दो देखें इसी तरह इसको हम एंड तक बना लेंगे यहाँ तक इस जगह तक ये मैंने कंप्लीट कर लिया है अब इस जगह पे एक डबल क्रोशे और ये दूसरी डबल क्रोशे दो डबल क्रोशे, फिर एक एक चेन लेंगे और इसको इस तरह देखें बाजू बनाएंगे इसके साथ यहाँ पे इसको एक सिंगल क्रोशे बना बना लेंगे फिर बैक आके यहाँ पे फिर दो डबल क्रोशे एक और ये दो दो डबल क्रोशे इसमें देखें इस तरह और फिर यहाँ पे दो स्टिच को स्किप करेंगे एक और दो और तीसरे के ऊपर यहाँ पे एक डबल क्रोशे फिर एक चेन और इसी के अंदर फिर एक डबल क्रोशे फिर यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरी स्टिच के अंदर एक डबल क्रोशे फिर ये दूसरी दो डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर दो डबल क्रोशे एक और ये दो यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर एक डबल क्रोशे फिर एक चेन और इसी स्टिच के अंदर फिर एक डबल क्रोशे इसी तरह इसको यहाँ तक बना लेंगे इस जगह तक यहाँ पे ये देखें मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे एक डबल क्रोशे ये दूसरी डबल क्रेशे फिर एक चेन और ये दो दो चेन, फिर इसके अंदर एक और ये दो दो डबल क्रेशे फिर उसी तरह से हम पैटर्न रिपीट होगा दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर एक डबल क्रेशे फिर एक चेन और इसी स्टिच के अंदर दूसरी डबल क्रेशे फिर दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर डबल क्रेश बनाएंगे इस तरह ये बनाया है फिर ये दूसरी डबल क्रेश फिर एक और दो दो चेन और इसी स्टिच के अंदर दो डबल क्रेश एक और ये दो फिर दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर एक डबल क्रोशे फिर एक चेन और इसी सेम स्टिच के अंदर फिर डबल क्रोशे ये देखें इसी तरह इसको बनाते हुए यहाँ तक बना लेंगे यहाँ पे ये यह देखें मैंने इसको यहाँ तक बना लिया है अब इस जगह पे एक डबल क्रोशे और ये दूसरी दो डबल क्रोशे फिर एक चेन अब इसको ये देखेंगे जो बनाए थे हमने इस जगह पे इस बाजू को इसके साथ अब सिंगल चेन बनाते हुए बंद करेंगे ये देखिए यहाँ पे इसी तरह आगे नेक्स्ट यहाँ पे पाँच राउंड और बना लें इस तरह ये होगा